नहीं बैठो अबे दादा भगवान बारात में कुछ कमी है तो मैं बोले भगवान ए तुम्हारी जे तेरा काछू आवा तेरा बेचा क्यों सुनवा दो शंकर जी की बात है शंकर जी की बात है उसमें कोई कमी है अब गदा नहीं दिखाओ कोई गदा पे हम तो टीका तो शंकर जी गदा नहीं हेलो हेलो चेक हेलो ओ ये मट्टू भाले आए ये देखो सब आइटम में लगा है अब लेकर आवे गधा तो हम लोग खटक को कर नहीं बैठे और समझ जाओ लेकिन समझ जा बता भगवान ए भोलेनाथ तुम्हारे बात में कोई कमी है समझ जाओ मिले